जय श्री राम। केसरी ओम आपका स्वागत है। आज हम आपको यौगिक चाय के बारे में बताने जा रहे हैं। यौगिक चाय क्या होती है, आप सोच रहे होंगे। ये आप घर में अपनी रसोई में ही बना सकते हैं। इसमें सामग्री जो चाहिए होती है बता रहे हैं। 1 इलायची, 4 काली मिर्च, 2 लौंग और 1 छोटा टुकड़ा दालचीनी का। इनको मिलाकर के अच्छी तरह से पीस लें बारीक बिल्कुल। पीसने के बाद इसको चूल्हे में अच्छी तरह से पकाएं। स्वाद अनुसार इसमें चीनी भी आप डाल सकते हैं। तो आज हम इसलिए आपको ये यौगिक चाय के बारे में बता रहे हैं क्योंकि अब सर्दियाँ शुरू हो गई हैं। सर्दियाँ शुरू होने के साथ ही खांसी, नज़ला, जुकाम, गले में दर्द, ये सारी बीमारियां भी आ जाती हैं और लोग दवाइयों के चक्कर में पड़े रहते हैं कि कौन सी दवाई खाएं, ये करें, क्या न करें। इस चक्कर में 2-4 दिन निकाल जाते हैं। बोले अब तो ठीक हो जाएगा, जुकाम आ गया तो 3-4 दिन तो रहेगा ही। लेकिन आप इंतज़ार न करें, तुरंत से इस यौगिक चाय को पिएं। 2 टाइम पीनी होती है, सुबह शाम। और आपको किसी तरह की सर्दी, जुकाम, नज़ला, गले में दर्द ये नहीं होगा। अगर है तो ये ठीक हो जाएगा। इसके अलावा इस चाय को पीने से मुंह की दुर्गंध दूर होती है, इम्यूनिटी बढ़ती है, कार्य क्षमता बढ़ती है और जब ज़्यादा ठंड लगती है तो आपकी ठंड भी दूर हो जाती है। ये सामग्री है इलायची, दालचीनी, लौंग और काली मिर्च। इन चारों को हमने लेकर के पीस दिया है। अब हमने इनको पीस दिया है। अब पीसने के बाद ये बिल्कुल बारीक चूरन बन गया है। अच्छी तरह से पीस दिया है और इस तरह से आप पीस के आप इसकी चाय बनाएं, अच्छी तरह पकाएं और आपकी यौगिक चाय तैयार हो जाएगी। अब हमारी ये यौगिक चाय तैयार हो चुकी है। देखिए इसका कलर आप, और मैं इसे पी के देखता हूँ क्या इसका टेस्ट है। ज़बरदस्त। इसमें हमने चीनी भी डाल दी है और अगर आप पीते हैं ये तो इन सारी समस्याओं का आपका निदान हो जाएगा। खांसी, नज़ला, जुकाम, गले में दर्द और इसके साथ एक और भी बीमारी इससे ठीक होती है, एलर्जी। आपको अगर सर्दी और किस तरह से एलर्जी है तो वो भी इस चाय को पीने से आपकी ठीक हो जाएगी। आज हमने यौगिक चाय आपको बताई है। वीडियो कैसी लगी बताएं। अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। इसी के साथ ही जय श्री राम। योग करें, स्वस्थ रहें।